हेलो एवरीवन। ये एक मैजिकल ऑयल तैयार हो रहा है। ये मेरी अम्मी हमेशा बनाती थी। सर्दियाँ जैसे ही स्टार्ट होती थी वैसे ही मेरी अम्मी ये बना करके कांच की शीशी में इसको स्टोर कर लेती थी। और एवरी डे हमारे हाथ पैर नेल्स बॉडी में इसकी मसाज होती थी। तो मेरी अम्मी करते थे, अब मैं इसको कर रही हूँ अपने बच्चों के साथ में। तो मैंने सोचा कि चलिए क्यों ना आप लोगों के साथ भी ये रेसिपी शेयर की जाए और ठंडक को आने देते हैं, वेलकम करते हैं। और उससे बिल्कुल नहीं डरते हैं कि ठंडक आ रही है तो सर्दी हो जाएगा, ज़ुकाम हो जाएगा, ठंड बहुत लगेगी। तो इसकी मालिश से बच्चे बूढ़े बुज़ुर्ग कोई भी हो सब बिल्कुल हेल्दी रहते हैं। आप यकीन नहीं मानेंगे, यहाँ तक कि सर्दी ज़ुकाम होने पर हमको तो हमारी अम्मी इसको एक एक चम्मच पीने के लिए भी दे देती थी। तो ये आपकी मर्ज़ी है आप पिलाएं या ना पिलाएं, बट इसको ज़रूर बनाएं और अपने घर में ट्राई